तो ये है खट्टी टॉफी, जिसे खाने के बाद हमारा कुछ ऐसा रिएक्शन होता है। और आज मैं पूरे 24 घंटे तक बस खट्टी चीजें खाने वाला हूँ, जिसके लिए सुबह सुबह उठते ही ब्रेकफास्ट में मैंने सबसे पहले पिया ये नींबू पानी और फिर खाया ये नींबू, जो कि बहुत ही ज्यादा खट्टा था। एंड अब बारी है लंच की, जिसके लिए मैंने लिए बहुत सारे अलग अलग तरीके के खट्टे फ्रूट्स, और इनके साथ खाने के लिए मैंने बनाया अलग अलग मसालों से बना एक बहुत ही स्पेशल मसाला। फिर एक एक करके इन सबको खाना स्टार्ट करा, जिनके रिएक्शंस कुछ ऐसे थे। और लास्ट में ये जलजीरा पी के हमारा लंच हुआ डन। एंड फिर शाम को एडिटिंग करते वक्त स्नैक्स में मैंने खाए कुछ सार कैंडीज, जैसे कि ये महंगी वाली स्किटल्स, ये चुपा चुप्स, और लास्ट में ये जामुन वाली पेपर बोट, जिसका रिएक्शन कुछ ऐसा था। और अब फाइनली डिनर के लिए मैं आ गया बाहर, जहां मैंने सबसे पहले खाई है गोलगप्पे, और फिर एक दुकान पे काला खट्टा वाला मॉकटेल बनवाया, जिसे पी के हमारा चैलेंज होता है खत्म।